मैं लेकर आया हूँ मिक्सर ग्राइंडर। आइए दोस्तों, इसका आर्मेशन शॉर्ट हो चुका है तो इसका आर्मेशन किस प्रकार चेंज करते हैं। तो सबसे पहले इसका कपलर निकालाएगा, फिर बाद में से नीचे से बॉडी ओपन कियाएगा। बॉडी ओपन करने के बाद दोस्तों इसका वायरिंग जो होता है उस वायरिंग को बाहर निकालेंगे। स्विच के नीचे जो ये लगता है 1 2 3 नंबर की चाल के वायर, तीनों को बाहर निकाल दिया। फिर बाद में दोस्तों इसके अंदर जो मोटर रहती है कि मोटर के बाहर निकालने के लिए इस प्रकार इस बॉडी के स्क्रू 4 लगे हुए थे, सामने सामने चारों स्क्रू को बाहर निकालेंगे। अगर आपका मिक्सर ज़्यादा यूज़ किया होगा तो अंदर जो पानी जाने की वजह से इसका नट बोल्ट होता है वो जाम होता है, निकालने में बहुत दिक्कत होती है। कि आप इतना लंबा पेचकस लोगे, जितना लंबा पेचकस होगा उतनी आसानी से ये चारों नट बोल्ट खुल जाते हैं दोस्तों। और दोस्तों बॉडी सबसे पहले ओपन होगी तो ही मोटर इसकी बाहर निकलेगी। मोटर बाहर निकालने के लिए बॉडी का यहाँ से ओपन करना जरूरी रहता है। उसके बाद उसके अंदर का जो आर्मेशन होता है उस आर्मेशन, अगर बॉडी ओपन होगी तो मोटर बाहर निकलेगी, बाद में ही उसका आर्मेशन को हम खोल पाएंगे। हमने बॉडी के चारों नट बोल्ट खोलने के बाद बॉडी बाहर निकल चुकी है और मोटर सामने दिखाई दे रही है। इसके अंदर जो अर्थिंग वायर है वो मोटर के अंदर फिटिंग है, उस अर्थिंग वायर को भी बाहर निकालेंगे। बाहर निकालने के बाद स्क्रू उसका अपने जहाँ पोजीशन पे मोटर पे फिट था उसी मोटर पे स्क्रू वापस हमने फिट कर दिया। अब दोस्तों हमने मोटर को बाहर ले लिया है। अब मोटर का जो अंदर का आर्मेशन होता है उस आर्मेशन को बाहर निकालने के लिए इसके अंदर चारों मोटर के जो नट बोल्ट फिटिंग आते हैं उसको ओपन करना पड़ेगा।